ये ऑक्सीपिटल थोड़ा सा अपसेट है, देखो ये अप जा रहा है सर, ये डाउन है ना। अभी हम इनको एडजस्ट करते हैं, देखते हैं क्या फिर। एक सांस लेंगे, छोड़ेंगे बाहर, रिलैक्स एकदम लूज, सांस बाहर छोड़ो, छोड़ो, रिलैक्स, बस। एक सांस लेंगे सर, छोड़ेंगे बाहर, एकदम पूरा बॉडी एकदम रिलैक्स, बस रिलैक्स। अब देखना चेक करके पीछे में नाप इक्वल फील आया है ना, सही बताओ, देखो इक्वल फील हो रहा है ना। बिल्कुल।